चढ़े मानक बनीगली मिस्त्री। हाँ आज्ञा देखिपे आपण सामने किसी सामान अच्छी सीमेंट फिमेंट बाली एड़ा सब आम नहीं रेडी होपटे अच्छी मु तो चलतु आग मुझे देखा कौन आज आम रिपेयरिंग करवा। तो देखो युवा किसी जिनस थिला तो एगुड़ा को आम काढ़ी दूसरी एम मॉर्निंग खावा मुझे कहीं मॉर्निंग डिस्टर्ब हो बोली मॉर्निंग कर नी कि एगुड़ा सब काढ़ी दे सारापर मुझे भितर को जाकि देखा देखु मेनली बजी रूम टे आमर खराब होता एपटे मैंने देखु पूरा कुतरी देपटे गोटे बड़ होल कर देती को बालीशुआ कहुए। तो मैं देखु मुझे मिक्स कर देसी आउ मिक्स कर सारापर सब जिनस रेडी आपटे मु भी रेडी कि गोटे भूली जाऊँ। तो झाड़ू नहीं कि भीतर को गले तो देखो मु झाड़ू नहीं कि पलि आसली भितर रखीदेली आए सब सामान नहीं कि मुझे भितर पहुँची जाऊँगी कहीं कम ही तो मुझे करी ना। तो देखो केते बड़ होल कर सब भरीदे ना पुणी आ कुतरी कुतरी होल करदे। प्रथम 6-7टा थे हो नथिले किंतु बेसी गला ना से मैंने सब कुतरी दौरान। तो देखु मु रेडी हे चलतु स्टार्ट करवा काम आमर। तो देखो एगुड़ा सब मोटामोटी मु भरी देछि भल से भरी और बाकी अपरिष्कार भी होता भी सफा करदे कर्नर रे भी किसी जगह गुड़ा रही जाइए तो से गुड़ा को रिपेयरिंग करदे जेहेतु सामान टी आमर बंची जाइए। आज गरम भी बहुत लगुच खरा दौर आज अल्प किसी रहा सफा करने तो आगे साइड कर दूसरी सफा करके आम रिपेयरिंग करदे एगुड़ा सब एका सहित भरईदे। देखो तो उई भी लग गला लगुच आमती छोटिया छोटिया होल हो मझीरे भी किसी होल हो। एबे देखो सब गुड़ा आमर होपट साइड भी जी बंची था मुझे करदेली एवं खुशी तो आउ करनी एमती है। तो भाई वीडियो को ये रखुचु पुणी देखा आउ गोटे वीडियो भल लगी गोटे लाइक करेंगे आउ कमेंट कहे मु मिस्त्री ही केमती लगुच आउ सब्सक्राइब करने को भूलें। हाँ आ बेल आइकन को निहाती क्लिक करदे यहाँ बहुत हेल्पफुल हे आप। तो ये रही नमस्कार।